बंदर और बिल्ली की दोस्ती इतनी गहरी थी कि वो आपस में फल बांट के खाते थे। तभी एक बदमाश आया, उसने बिल्ली के बच्चे को दबोचा, रस्सी लपेट के पेड़ से तान दिया। गुस्से में बंदर ने झपटा मारा। वह बदमाश बहुत ताकतवर था। वह बंदर को अपने हाथों से मसलने लगा। तभी बिल्ली के बच्चे ने मदद के लिए खूंखार गोरिल्ला को बुलाया और गोरिल्ला को देखते ही बदमाश की फट गई।